وسلم وسلم على خاتم النبي أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله وعدوك بلغنا رسولك بالكريم من عند الله ذلك الشاهدين والشاهدين والحمد لله رب العالمين سبحان الله سبحانه اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه الكرام وعلى اله وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله ہمارا پیر مشتاق کا سعادت مندی ہے ہمارا آپ بزرگوں کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے حاضر ہوں بزرگوں کی بارگاہ میں تو جانا ہی چاہیے اس لیے کہ جو اللہ والے ہوتے ہیں اللہ اپنی رحمتوں سے ہر وقت انہیں مادا مال کر دیتا ہے جب آپ بھی جائیں گے تو کچھ چیزیں آپ کو بھی نہیں ملے گی حضرت خواجہ غریب وار رضی اللہ تعالیٰ حضرت دادا گنج بخش اجمیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے وہ دنیا میں نہیں ہے ظاہری طور پر اب کی قبر میں انوار ہوں اب کی قبر انور میں آرام فرما رہے ہیں تو بزرگوں کے بارگاہ میں جانے جانا حضرت خواجہ ہریدوار رحمتہ کی سنت بھی ہوگی طریقہ بھی ہوگا اور کس انداز سے وہ تشریف لے گئے اور انہیں کیا کیا حاصل ہوئے یہ بھی انہوں نے تذکرہ فرمایا شیر فرمایا نا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا دو چیزیں ہیں گنج بخش اور دوسرا فیض عالم یہ اور کرنے کی چیز ہے قبر میں آ رہا فرما رہے ہیں یعنی اللہ کا عطا کردہ جو خزانہ ہے اور تقسیم کر رہے ہیں اپنے قبر میں حضرت خواجہ کے نواز کو جو ملا ہوگا ابھی تو فرما رہے ہیں گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناقصارا پیر کامل کامیارا رہے کہاں فرمایا ہے ان کے مزار مقدس پہ رہ کر کے چیتا کیا ہے تو بزرگوں کی بارگاہ میں جانا خواجہ غریب نواز کی سنت بھی ہوئی چلتا بھی ہوا اور کچھ حاصل ہوا اس کا تذکرہ حضرت نے یوں فرمایا گنج خزانہ لٹا رہے ہیں کچھ حاصل کرنا ہے تو ان کی بارگاہ میں آ جاؤ ملے گا بزرگوں کی بارگاہ میں جانا ہی میں فائدہ ہی فائدہ اس لیے ہم اور آپ بزرگوں کی بارگاہ میں حاضری دینے کے لیے اور فیض بٹ رہا ہے عالم کو مل رہا ہے اب وہ تو ان کا دل خالی ہوگا وہ بھی جو چاہے کہ کہیں وہ کہنے بھی کہیں میں تو خواجہ غریب نواز کے نقش قدم پر تھی ان کو اپنانا ہے ان کو فیض ملا تو تذکرہ فرما دیا کہ یہاں فیض بڑھ رہا ہے تو ان کا کر کے حاضر کر دیا ان کی بارگاہ میں انہوں نے چندہ کیا ہے اور جو کچھ ملا ہے اس کا تذکرہ فرما کر کے ہم کو شعور دے دیا ہے کہ ان لوگوں کے بارگاہ میں کچھ نہ کچھ تو حاصل ہوتا ہی ہے اللہ نے جو انہیں قوت و توانائی عطا فرمائی ہے جو خزانے عطا فرمائے ہیں وہ اللہ کے بندوں پہ تقسیم کر رہے ہیں بزرگوں کی بارگاہ میں جانا تو حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ سے بھی ہم کو چھوڑ نہیں ملتا بہجت الاشراف شریف آپ کی سوانح بڑی معتبر کتاب
और उसका अंदाज तरीका बयान करने का रिवायत के तौर पर रावियों ने मेरे राय का जो जमाने के जो बुजुर्गान थे उन्होंने उनके हालात को बयान फरमाया है। एक है अब्दुल्ला तमीमी, उनकी रिवायत है कि हम लोग दारुल निजामिया पे तालीम हासिल कर रहे हैं। देखो गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की दारुल मुतशर, हालांकि उनको जाने की कोई जरूरत नहीं, वो तो मुआज़्ज़ज़ ज़ात वली है, वली बगैर इल्म शरीयत के वली हो ही नहीं सकता। इल्म हो क्या है, इल्म हासिल होता है, अल्लाह का फरमाता है, अल्लाह जिसे जो चाहे वो अता कर सकता है, इसमें किसी को रोकने का हक नहीं है, अल्लाह ही देता है। तो वो तो ऐसे वली थे अल्लाह पर, माँ की बारगाह में खड़े हो गए, अम्मी मुझे माफ कर दो। अब इसने कभी कोई गलती न की हो तो माफी के लिए खड़ा हो जाए तो ताज पे पड़ गई उनकी वाल, बेटा तुमने तो कभी कोई गलती की नहीं, माफी की क्या बात, क्या बात है, कौन तो सही अभी पहले माफ कर दो उसके बाद अंदाज तरीका पे किया था वो लिहाज था। आज हम अपने माँ बाप के साथ जैसा सलूक करते हैं तो हजरत गौसे आज़म का एक तरफ नारा भी लगाते हैं, उनकी तालीम से बहुत मदद मिला, नहीं जाते होते माँ बाप की कितनी खिदमत करते हैं। गौसे आज़म खड़े हैं, बचपने का आलम है, माँ माफ कर दीजिए, माने का बताओ बेटा किसी दिन माँ क्या गलती तुमने की है कि मैं माफ नहीं, पहले माफ कर दीजिए उसके बाद बता। तो आपने बताया कि माँ मैं जब आपके शगल में था आप बाप की तरफ गई थी, अब आप बताइए कि शिकम में रहते हुए बाहर के हालात से वाकिफ हो रहे हो, वलियों की शान देखो, अल्लाह की आता है ये सर, और आता ये कैसे हासिल हुई है वो तो उसका करम है, जिसको चाहे अता फरमा दे, लेकिन कुरान मजीद हमें रास्ता बता रहा है कि अगर तुमने अल्लाह और रसूल की इताअत और फरमाबरदारी की अजीम कामयाबी उसका अंगार हो गया। वो अजीम कामयाबी क्या है, वो यही तो है कि अल्लाह और रसूल राजी हो गए, अब सारी कायनात तुम्हारे हाथों में है, तुम्हारे ताबे। बेशक सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत हुजूर, नारे तकबीर, नारे रिसालत उलमाए अहले सुन्नत। मैं अर्ज कर रहा था माँ के पास खड़े तो फरमाया आपने के माँ आप बाप की तरफ गई थी जब मैं आपके शिकर में था, तो हाँ बेटा गई थी, आपने हाथ बढ़ाया था अंगूर के पीछे की तरफ, हाँ बढ़ाया तो था, तो आपके पेट में तकलीफ हुई थी, यहाँ उस वक्त थोड़ी सी तकलीफ हुई जिसकी वजह से आप बैठ गए, हाँ बेटा बात तो हुई, इसे क्या हुआ, माँ वो तकलीफ मैं नहीं पहुंचाई थी, बात क्या थी क्यों पहुंचाई थी आपको, आप जिस पीछे के तरफ आप हाथ बढ़ा रही थी उस पर एक बहुत पतला सांप था, जहरीला सांप था, ये था कि अगर आप वहां तक हाथ बढ़ा देती तो आपके हाथ में डस रहता, आपको तकलीफ होता। हजरत गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला तीन मातबर सिक्योरिटी लोचा तो तकलीफ हुई ना, जिंदगी बचाने के लिए तकलीफ थी, जिंदगी बचाने के लिए, जिंदगी की कोई मामूली चीज नहीं होती, जिंदगी बचाने के लिए अगर कोई चीज खाने के लिए नहीं है और भूख से मरने की मंजिल पर पहुंच चुका है, हराम चीज भी उस वक्त उसके लिए इतना खाना चाहिए कि अपनी जान बचा,
जान बचाने के लिए उन्होंने नोचा था और उसी नोचने की वजह से वो बैठ गई। हाथ खींच लिया था, तीन मरतबा ऐसा हुआ था। अब बेटा तुमने तो मेरी जान बचाने के लिए किया था, तब बहरहाल माँ तकलीफ तुम्हें तो आते इस तकलीफ की मैं माफी मांगता। पेश किया है आज के जमाने के लोगों को सामने हजरत गौसे आलम रहमतुल्लाह तआला ने माँ की तकलीफ जिंदगी बचाने के लिए आपने तकलीफ दी। अगर वो तकलीफ न देते हो सकता था कि हाथ वहाँ तक पहुँच तक पहुँचा देती और वो दस लेता, कुछ और ही हो सकता था। लेकिन मेरा तो विद्वान कहता है कि जब हजरत गौसे आज़म मौजूद थे जिसके अंदर सारा जहर खत्म हो जाता, अंडा खत्म फरमा जाता। लेकिन हमको तालीम देने के लिए कि माँ की कैसी खिदमत की जाती है, माँ के साथ कैसा सलूक किया जाता है, हजरत गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला ने यह अमल फरमा करके हमें तालीम दे दी है कि माँ की खिदमत अदा करो और तकलीफ मत पहुँचाओ। हम आए हैं यही शोर लेकर देने के एक ही शरीयत हमारे लिए कौन सा रास्ता बता रही है, कौन सा तरीका दे रही है। इसलिए कि बुजुर्गों ने अपनी जिंदगी को अल्लाह रसूल की खुशनूदी पर कर वो राजी हो गए हैं तो अल्लाह ने वो अजमत अता फरमाई है कि जिसे कुरान फौजे अजीम फरमा रहा है कि अजीम कामयाबियों से आजीम कामयाबी ऐसी है। मैंने पिछले उसमें का अर्ज किया था कि हजरत ख्वाजा रिजवान ने कासा भेज दिया है, इतने लोग कोई कासा भेज करके पानी को बुला सकता है, ये ताकत कहाँ से है। जब अल्लाह और रसूल को राजी इंसान कर लेता है तो वो सारी कायनात को उनके मुट्ठी में अता फरमा देते हैं। अब ये सारी कायनात तेरे तावे हो जाती है और तेरे गुलाम हो जाती है, जो तू कहेगा वही उसको करना हो। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर सरबराहे आला साहब क़िबला, कुर्से मुक़द्दस। हज़रत शेख़ुल हिंद रहमतुल्लाह की बारगाह में नारे तकबीर पेश की। मैंने सुना ये खिताब बारगाह कौसियत से तो वो तो ये तो शहजादे थे, शहजादे ने तो कुछ भी अदा किया जा सकता है, तो विरासत का मुस्तहिक होता है, वारिस होता है। हज़रत गौसे आज़म ने तो ऐसे लोगों को नवाज दिया है जुर्म में उनको सजा हो सकती थी। जी आप बाजार से गुजर रहे हैं हज़रत गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला, एक उचक्का ये चोर भी कह सकते हैं, छीन झपटने वाला इंसान भी कह सकते हैं, कुछ भी कर सकते, उसकी नजर हजरत के जुब्बे मुबारक पर पड़ा, उसकी नीयत बदल गई। लगा कि अगर ये जुब्बा मुझे मिल जाएगा, इसको मैं बेच दूंगा तो बहुत माल मुझे मिल जाएगा। पीछे पीछे हो हजरत गौसा मंदिर जब तशरीफ ले गए तो ये भी पीछे से मुख हजरत ने अपने चुप्पे को उतार कर पैताल को तंग करके अल्लाह की याद मसरूफ हो गए। उनकी शान सुनी अल्लाह जी ने नबी तुम विद्दा है सुजदों को कयामा। उनकी शान ये है कि रात भर अपने रब के लिए सजदा करते हैं, कयाम करते हैं, उसमें मसरूफ हो गए। किसी ने मौका देखा कह रहे वो तो नमाज पढ़ रहे हैं, अल्लाह कर रहे हैं कि चोर ने सोचा कि नाव में बैठो और चल निकल के भागो। अब जब लपेट चुका और चला है दरवाजे की तरफ तो दरवाजा नहीं था,
दरवाजा ही नहीं मिलता है, परेशान। इतने में दरवाजा खटखटाया किसी, हजरत मुसाफिर अल्लाह ने फरमाया कहो, हजरत खिजर तशरीफ लाए।